कुरान बाइबल और इस्लामी मखमसापस कुरान अपने अब से मुतदम सहीफ़ों के इल्म और तहफ़ और इख्तियार की तस्दीक कर रहा है और ये एक मसला है दो इम्कान हैं आ तो ईसाइयों के पास खादी का इल्मी महफूज मुस्तंद कलाम है आ हमारे पास नहीं ये सिर्फ दो ही इम्कान हैं अगर हमारे पास खुदा का इल्हामी महफूज मुस्तंद कलाम है तो इस्लाम बातिल है क्योंकि इस्लाम हमारे पास मौजूद चीजों से मुतसादिम है अगर हमारे पास खुदा का इल्हामी महफूज मुस्त कलाम नहीं है तो इस्लाम झूठा है क्योंकि कुरान हमारी किताब के इल्हाम, तहफुज और इख्तियार की तस्दीक करता है ये एक दूसरा है अगर यह खुदा का इल्हामी, महफूज मुस्त कलाम है तो इस्लाम बातिल है क्योंकि इस्लाम इस किताब से मुतदिम है तो ये एक इम्कान है दूसरा इम्कान ये है कि हमारे पास खुदा का इल्हामी, महफूज मुस्तंद कलाम नहीं है बस अगर इंजील खुदा का कलाम है तो इस्लाम झूठा है अगर इंजील खुदा का कलाम नहीं है तो इस्लाम झूठा है इसी भी तरह से इस्लाम झूठा है मुसलमानों को बाइबल को रद्द करना होगा क्योंकि बाइबल कुरान से मुतदिम है लेकिन यहां मुसलमानों का मसला है कुरान ऐलान करता है कि तोरात और इंजील अल्लाह की तरफ़ से नाजिल हुई हैं सूरा तीन आयात तीन से चार तक उसने तुम पर हक के साथ किताब नाजिल की है जो अपने से पहले की किताबों की तस्दीक करती है और उसने पहले भी तोरात और इंजील को नाजिल किया फ़ितरत आजहर में एक लेकिन शख्सी तौर पर तीन बाप बेटा और रो अलकुद्स बेटा यसु नासरी के तौर पर तख्लीक में दाखिल हुआ यसू गुनाहों के लिए सलीब पर मर गया और मर्दों में से जी अलिफाटे कुरान उन सब की तरदीद करता है इसलिए एक मुसलमान ये नहीं कह सकता कि वो बाइबल पर यकीन रखता है ये कि अल्लाह और बाइबल का खुदा एक ही खुदा है मुसलमान जानता है कि इस्लाम के मुताबिक यहूद नसार की किताबें कियास के तौर पर अल्लाह की तरफ से इल्हाम से लिखी गई थी इसलिए वह कहते हैं कि खराब हो गया है और सिर्फ ये नहीं कहते हैं कि वो कभी भी खुदा का कला आयिस जैसी कोई चीज़ नहीं थी अल्लाह के वाजान के बावजूद के कोई भी इसके अल्फ़ाज को तब्दील नहीं कर सकता बहुत से मुसलमान ये दावा करते हैं कि इंजील को पोलिस रसूल आबाद के ईसाइयों ने ख़राब किया था वो नहीं पोलस रसूल ने मुझ पर काबू पा लिया जिस तरह तुम्हारे ख़ुदा को कमज़ोर बनाता है हमारे मुसलमान दोस्त हमें बताते हैं कि अल्लाह तोरात और इंजील की हिफ़ाजत नहीं कर सकता था और ये कि दोनों वही इंसानों ने ख़राब कर दी थी अल्लाह ने लोगों की रहनुमाई के लिए जो कुछ भेजा उसने लोगों को गुमराह किया ईसाइयों को ये बावर कराया कि खुदा तसलीस है और यसु गुनाहों के लिए सलीब पर मर गया यकीन जब मुसलमान हमें बताते हैं कि तौरात और इंजील को तब्दील कर दिया गया तो हमें हैरान होना चाहिए क्योंकि क़ुरान कहता है कि अल्लाह के अल्फाज को कोई नहीं बदल सकता सूरा 18 आयत 27 और आपके रब की किताब में से जो आपकी तरफ वही की गई है इसे पढ़ो इसकी बातों को बदलने वाला कोई नहीं और तुम उसके सवा कोई जायपना ना पाओगे और फिर अब दस मुसलमान दोस्तों तक जा सकते हैं अब के दस में से दस दस मुसलमान दोस्तों ने पहले इसे नहीं पढ़ा है वो नहीं जानते कि ये यहां है इसी सूरा की पांच आयत औसट कह दीजिए कि ए अहल किताब तुम्हारे पास इस वक्त तक कायम रहने की कोई बुनियाद नहीं जब तक कि तुम तोरात इंजील और उन तमाम वही पर कायम न रहो जो तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास आई है यह कहना बहुत ही अजीब बात है कि अगर उसके ख्याल में तोरात और इंजील को खराब किया गया है इस आयत का मतलब सिर्फ यह है कि कुरान को कोई नहीं बदल सकता लेकिन आयत ये नहीं कहती कि कुरान को कोई नहीं बदल सकता इसमें कहा गया है कि अल्लाह की बातों को कोई नहीं बदल सकता और तौरात और इंजील कुरान के मुताबिक अल्लाह के अल्फाज हैं अगर इंजील खराब हो गई है तो हम सिर्फ ये सोच सकते हैं कि कुरान क्यों कहता है कि मसीहियों के पास मोहम्मद के जमाने में भी इंजील मौजूद थी बहुत से मुसलमान ईसाइयों से बहुत मुख्तलिफ कहते हैं वो कहते हैं कि हम आपकी किताब को नहीं मानते क्योंकि वो ख़राब हो गई है और आपका खुदा झूठा खुदा है अगर मुसलमानों को ये कहने का हुक्म दिया जाता है कि वो इस पर ईमान रखते हैं जो हम पर नाजिल किया गया है तो वो इसके बजाय ये क्यों कहते हैं कि वो बाइबल को नहीं मानते जो हमारे पास वाहिद वही है और अगर उन्हें हुक्म दिया जाए कि हमारा खुदा और उनका खुदा एक है तो वो इसके बजाय ये क्यों कहते हैं कि हमारा खुदा झूठा खुदा है कुरान मुसलमानों को ईसाइयों से कहने का हुक्म देता है हम इस पर ईमान रखते हैं जो हम पर नाजिल किया गया है और जो कुछ तुम पर नाजिल किया गया है हमारा और तुम्हारा मबूद एक है और हम इसी के फरमाबरदार हैं क़ुरान वाज़ तौर पर कहता है कि इंजील ईसाइयों के लिए मुस्ंद है और ये सिर्फ इस सूरत में मानी रखता है जब कुरान के मुसनफ़ का यकीन हो कि ईसाइयों के पास खुदा का कलाम है। लेकिन खुशखबरी सिर्फ मसीहियों के लिए मुस्त नहीं थी ये खुद मोहम्मद के लिए भी मुस्त था और इसलिए मुसलमानों के लिए एक दिन मोहम्मद को अपने इनकशाफ पर शक होने लगा इन शुभात के जवाब में अल्लाह ताला ने मोहम्मद अलैहि वसलम को हुक्म दिया तस्दीक के लिए अहल किताब यहूदियों और ईसाइयों के पास जाना इस तर्जमे के मुताबिक जो कुछ इससे पहले है इसकी तस्दीक करते हुए और उसने तोरात और इंजील को वक्त से पहले नाजिल किया जो बनी नौ इंसान के लिए हिदायत वहाँ भी गौर करें तौरात और इंजील बनी इंसान के लिए रहनुमाई के तौर पर नाजिल हुई थी ठीक है क्या पोलिस रसूल ने उन्हें बिगाड़ दिया था आज मुसलमान ऐसे काम कर रहे हैं जैसे कुरान बाइबल के फैसले पर खड़ा है चूंकि बाइबल कुरान से मुतदिम है इसलिए मुसलमान ये समझते हैं कि बाइबल को रद्द कर दिया जाना चाहिए लेकिन कुरान में इसके बिल्कुल बरक्स है बाइबल कुरान पर फ़ैसले पर खड़ी है और मोहम्मद खुद सिर्फ़ इस बात की जांच करके अपने इनकशाफ़ात की तस्दीक कर सकता है कि आया वो अहल किताब के सहीफ़ों के मुताबिक है नहीं चूँकि मोहम्मद ने इस्लाम की तब्लीग जारी रखी इसलिए इसने बज़ाहिर कभी इस इम्तिहान को बहुत संजीदगी से नहीं लिया अगर वो तस्दीक़ की तलाश में अहल किताब के पास जाता तो वो कुरान को रद्द करने पर मजबूर हो जाता क्योंकि कुरान मुसलमानों को एक नागज़िर मखमस में डालता है इसकी बुनियादी तालीमात से मुतदिम सहीफ़ों की तस्दीक करने से इस्लाम ख़ुद को तबाह कर देता है वो मुसलमान जो ख़ुद को तबाह करने वाले मज़हब में यकीन नहीं करना चाहते इसलिए उन्हें एक नया मज़हब तलाश करने की ज़रूरत होगी अगर इंजील खराब हो गई है तो हम सिर्फ ये सोच सकते हैं कि कुरान क्यों कहता है कि मसीहियों के पास मोहम्मद के ज़माने में भी इंजील मौजूद थी सूरा सात आयत एक सौ सतावन वो लोग जो रसूल की पैरवी करते हैं उन पर नबी जिनका जिक्र वो अपने सहीफों तौरात और इंजील में पाते हैं वही फला पाएंगे मसीही इंजील में मोहम्मद का जिक्र कैसे पा सकते हैं जबकि इंजील को सदियों पहले ख़राब कर दिया गया था क्या उल्लाह कह रहा है कि हम अपने बिगड़े हुए सहीफों में मोहम्मद का जिक्र पाते हैं लेकिन हम अपने सहीफों में मोहम्मद का जिक्र बिल्कुल भी नहीं पाते हैं सिवाय झूठे नबियों के बारे में एक आम इंतबा के हिस्से के तौर पर जो लोगों को इंजील से दूर करने के लिए आते और अगर हमने अपने सहीफ़ों में मोहम्मद का जिक्र पाया तो हम कैसे जानेंगे कि ये बिगड़े हुए हिस्सों में से एक नहीं था और चूँकि हमारे सहीफ़े इस्लाम से मुतदिम हैं तो अल्लाह उनसे इस्लाम के सबूत के तौर पर क्यों अपील करेगा लेकिन अल्लाह इससे बहुत आगे जाता है वो ईसाइयों को हुक्म देता है कि वो इंजील के मुताबिक फैसला करें आइए अपने मुसलमान दोस्तों को खुशखबरी की तामील करने की तरगब दें जैसा कि हमारे दोनों मज़ाहिब का हुक्म है अगर इंजील खुदा का कलाम है तो इस्लाम झूठा है अगर इंजील खुदा का कलाम नहीं है तो इस्लाम झूठा है किसी भी तरह से इस्लाम झूठा है ये एक बहुत बड़ा मसला है